अगली बड़ी खबर जहां कफ सिरप मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट में सुनवाई। बड़ी खबर शुभम जायसवाल और अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई। जहां गाजियाबाद वाराणसी में दर्ज मामलों को बड़ी चुनौती दी गई है। एफआईआर रद्द करने और गिरफ्तारी पर रोक लगाने की मांग भी इस दौरान की जा रही है। तो बड़ी खबर जहां आपको बता दें कि फिलहाल शुभम जायसवाल और जो तमाम जो आरोपी इस पूरे मामले से जुड़े हुए हैं, जिनकी गिरफ्तारी हो चुकी है, उनको किसी तरह की राहत नहीं मिलेगी, यही उम्मीद जताई जा रही है। क्योंकि आज कफ सिरप मामले को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट सुनवाई करने जा रहा है। तो आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण, क्योंकि कफ सिरप में आपको बता दें न जाने किस तरह के पदार्थ यहाँ पर केमिकल मिलाए गए थे, जिसके बाद एक बड़ा एक्शन यहाँ पर तमाम अलग अलग टीमों की तरफ से लिया गया, जिसमें शुभम जायसवाल के साथ साथ कई और भी नाम सामने आए जो इसके सहयोगी हैं। उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है और इसमें शुभम जायसवाल के पिताजी को भी हिरासत में लिया गया था, जिनसे पूछताछ की सिलसिला को आगे बढ़ाया गया था। अब शुभम जायसवाल और अन्य की जो याचिकाएं हैं उन पर भी आज सुनवाई होने जा रही है और माना तो यही जा रहा है और उम्मीद की जा रही है कि राहत तो नहीं मिलने वाली है। गाजियाबाद वाराणसी में दर्ज मामलों को बड़ी चुनौती यहाँ पर शुभम जायसवाल और अन्य जो सहयोगी हैं उनकी तरफ से दी गई थी, जहां पर एफआईआर रद्द करने और गिरफ्तारी पर रोक लगाने की मांग भी इस दौरान की गई थी। लेकिन आज सुनवाई के दौरान क्या कुछ निकलकर सामने आता है वो देखना बेहद दिलचस्प रहने वाला है, क्योंकि कफ सिरप का मामला है। लंबे समय से पुलिस की तरफ से इस पूरे मामले पर तहकीकात की जाती है और न सिर्फ पुलिस बल्कि ईडी भी इस पूरे मामले पर जांच कर रहा था और अभी भी इस पूरे मामले को लेकर जो खोजबीन है वो लगातार जारी है, जहां पर शुभम जायसवाल के साथ जो और भी लोग संलिप्त हैं वो भी यहाँ पर देखने को मिले हैं। सौरभ मेरे सहयोगी हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। सौरभ, चूंकि देखिए निश्चित तौर पर आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है, जहां कफ सिरप मामले पर इलाहाबाद हाईकोर्ट सुनवाई करने जा रहा है, लेकिन जिन याचिकाओं में सुनवाई आज होने वाली है, क्या लग रहा है शुभम जायसवाल और उसके सहयोगियों को राहत मिल पाएगी? सबसे पहले आप कफ सिरप मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट में अब से कुछ देर बाद इस मामले को लेकर जो है वो सुनवाई होगी। हालांकि अगर हम 12 दिसंबर में इलाहाबाद हाई कोर्ट में इस मामले को लेकर एक बार और सुनवाई की तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि जब तक इस मामले की अगली सुनवाई नहीं होगी तब तक जो आरोपी हैं उनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। और अब से कुछ ही देर बाद जस्टिस सिद्धार्थ वर्मा और जस्टिस अचल सचदेव की डबल बेंच पर इस मामले की सुनवाई होगी। हालांकि जो ये पूरा मामला है कोडीन कफ सिरप से जुड़ा हुआ है, क्योंकि जो आरोपी हैं उन्होंने वाराणसी, जौनपुर और गाजियाबाद ये जो उनके ऊपर जो मामले दर्ज हुए थे उसी मामले को चुनौती देते हुए उन्होंने इलाहाबाद हाई कोर्ट में याचिका डाली है और उस याचिका में उन्होंने ये साफ कहा है कि उनकी एफआईआर रद्द की जाए और गिरफ्तारी पर रोक लगाई जाए। और इलाहाबाद हाई कोर्ट इसी मामले की सुनवाई आज एक बार फिर से करने जा रहा है। और इलाहाबाद हाई कोर्ट मामले में अहम सुनवाई इसलिए भी होती है क्योंकि आज देखिए पता चलेगा क्या इलाहाबाद हाई कोर्ट उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगाता है या फिर उन लोगों की गिरफ्तारी की हालांकि जाती देखिए है। सौरभ, उम्मीदें बहुत ज्यादा कम है। उम्मीदें अभी यहाँ पर ये नहीं लगाई जा सकती कि शायद राहत शुभम जायसवाल और उसके सहयोगियों को मिल पाए। लेकिन सौरभ, आपसे ये भी जानेंगे कि यहाँ पर शुभम जायसवाल के जो अधिवक्ता हैं उनकी तरफ से क्या क्या दलीलें पेश की जा रही है, किस तरह का रिएक्शन उनकी तरफ से सामने आ पा रहा है पूरे मामले से जुड़ा हुआ? देखिए जो कथित सरगना है शुभम जायसवाल और उसका पिता भोला प्रसाद, तो उन लोगों ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में जो याचिका डाली है और उस याचिका में उन्होंने साफ उनके वकील ने कहा है कि उनको पुलिस फंसा रही है और जिस तरह से लगातार उन पर एफआईआर दर्ज की जा रही है, मनमानी तरीके से एफआईआर दर्ज की जा रही है, इस मामले का इलाहाबाद हाईकोर्ट एक बार फिर से सुनवाई करे। हालांकि 12 दिसंबर को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इन आरोपियों को अंतरिम राहत देते हुए ये कहा था कि जब तक अगली सुनवाई नहीं होगी तब तक उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी जाएगी। और आज देखिए उस मामले की सुनवाई है। अब देखना ये दिलचस्प होगा क्योंकि क्या शुभम जायसवाल और उसके पिता भोला प्रसाद समेत जो अन्य आरोपी हैं, क्या इलाहाबाद हाई कोर्ट उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगाएगा या फिर उनको सजा जो है सजा को आगे बरकरार कर दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर अभी हमें कुछ देर इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि इस मामले की सुनवाई अब से कुछ ही देर बाद होने जा रही है और कुछ देर बाद जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट हो सकता है अपना फैसला सुना दे या फिर हो सकता है कि इस मामले को लेकर कोई अगली तारीख भी निर्धारित कर सकता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि क्या कथित सरगना शुभम जायसवाल, उसका पिता भोला प्रसाद और उसके साथ जितने भी अन्य आरोपी हैं, क्या इलाहाबाद हाई कोर्ट उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगाएगा या फिर गिरफ्तारी करने के आदेश देगा? ठीक है सौरभ, जानकारी साझा की उसके लिए बहुत शुक्रिया आपका।